we do this small ceremony of presenting them the Ema's tie and the Ema's cup. Okay, so today we have with us one of the very recent recommendations. In fact, I would say batch number 70 is very lucky that on the very first day we have two students who have cracked the SSB just 4 days back. Okay, and see their dedication and their love for this institute that they have come directly here before going to their houses. Okay, so I have with me first on my right, immediate right, is Harsh Mishra. And Harsh is belonging to Banaras, Varanasi, and he is from our 63 batch. And he cracked his SSB on 12th April from 1 AFSB Dehradun. Along with Harsh is Veer Bhadra. Veer Bhadra belongs to Bikaner, and he was a student of Ema's 57 batch. And he also qualified on the same day, that is 12th April, from 1 AFSB Dehradun for FCAT. So the best part of this recommendations was that on that day from A1 AFSB Dehradun, only two candidates were recommended out of 91 who reported. 210. Out of 210 who reported for the stage one, finally two got recommended, and those two were Harsh and Veer Bhadra. That was really, really incredible success. Unmatched success, that such a brilliant performance by both of them. And the best part is, both of them are not freshers. They have fought their way up, worked hard to achieve this success. Harsh, ninth attempt. Okay. And Veer, eighth attempt. But I'm going to ask them what made them go and continue to pursue this line, to pursue these attempts, and finally come out to be the winners. It cannot be easy, because whenever we have a failure, it really pushes us back. But in spite of those failures which they had, they continued to succeed, continued to study, and finally succeeded. Okay, so I still remember when Harsh called me, he was crying. And Veer Bhadran remembers, yeah, of course, it happens. I'm an emotional person myself, and we can be emotional. Emotional doesn't mean that we are weak. Yeah, so let's go to them and ask them about their experience, and then we'll give the tie to them after we hear their experience. So Harsh and Veer, I'll one by one. First, let's Harsh is standing next to me. Harsh, what was your method of preparation this time, and how it was different from what you did before? Sir, like, this was my third attempt after coming to EMAS. Sir, I will give a brief my attempts. Like, first attempt was my NDA attempt. There I was conference out, second TS screen out, third NDA conference out. अब मेरे attempts खत्म हो गए 12 के बाद. फिर मैं graduation कर ली BHU से, और फिर मुझे बस जल्दी से graduate होना था कि मैं eligible हूँ बाकी exams, defense exams के लिए. फिर CDS IM में screen out, फिर CDS IM में screen out, फिर FCAT screen out. सो जब मैं तीन बार लगातार screen out हो गया तो लगा कि यार क्या ही है, मैं तो conference तो तक तो जाता था उस समय, अब क्या हो रहा है. तो लगा कि नहीं, कुछ तो गाइडेंस, मतलब कुछ तो चेंज करना होगा थोड़ा सा. तो फिर अमास के बारे में तो पता ही था, फिर बोला कि यार दिस इज़ द बेस्ट कोचिंग गाइडेंस दैट आई कुड गेट, तो मैं यहाँ पे आ गया. इसके बाद यहाँ पे बात यह कि मुझे क्लैरिटी मिली. और सबसे पहली चीज़ मैं कहूँगा, ये थोड़ी आयरोनिक बात है, कि रिकमेंडेड कैंडिडेट्स का नहीं सुनना चाहिए, बिल्कुल नहीं सुनना चाहिए. मैं भी पहले बहुत सुनता था, यूट्यूब वीडियोज़ देखता था ये वो, क्योंकि हर आदमी की स्ट्रैटेजी अलग है, सबके लिए कुछ और काम करता है. और कई रिकमेंडेड कैंडिडेट्स थोड़ा सा वो बढ़ा के भी बताते हैं, कि वो कहेंगे कि मैं ये करता था, मैं कुछ ज़्यादा ही करता था, मतलब अपने पोटेंशियल को ज़्यादा दिखाएंगे, पर वो थोड़ा सा कम में भी हो गए होंगे. तो नहीं सुनना चाहिए उनका, पहली बात. सुनना उन्हीं की चाहिए जो ट्रेंड है, जैसे एसेसर्स, वो ट्रेंड है, उन्होंने उन्हें उसकी प्रैक्टिस है, उन्हें पता है क्या डिमांड करी एसएसबी. आपका फर्स्ट डे तो आप धीरे धीरे जानोगे. मेरा चेस्ट नंबर 48 था, मैं वहीं बैठता था उस साइड वहाँ पे. तो और मैं यहाँ पे कहूँगा कि जो होमवर्क मिलता है आप लोग को, जैसे आप लोग वहाँ जाओगे टाइम बहुत कम रहता है, आप प्लीज़ सोशलाइज कम करो. मतलब ठीक है, ग्रुप डायनेमिक्स वगैरह बहुत ये सब होती हैं बातें, पर बिल्कुल अपने, मतलब थोड़ा सा इंडिविजुअलिस्टिक रहना भी ज़रूरी है. पहले होमवर्क करो फिर प्रैक्टिस. और SSB सिर्फ 21 दिन की बात नहीं है, जब तक SSB नहीं आ रही प्रैक्टिस करते रहो. और प्रैक्टिस मस्ट है, प्रैक्टिस से ही आएगा. या तो पहले अटेम्प्ट में हो जा रहा हो, खासकर मैं रिपीटर्स के लिए कह रहा हूँ, कि कितने रिपीटर्स हैं यहाँ पे,
हाँ सो खासकर मैं रिपीटर्स के लिए कह रहा हूँ कि अगर आप फर्स्ट अटेम्प्ट में नहीं हुए हो तो आपको थोड़ा सा तो प्रैक्टिस करनी होगी, साइक की प्रैक्टिस, जीटीओ प्रैक्टिस, इंटरव्यू प्रैक्टिस, आपको इंट्रोस्पेक्ट करना होगा, तो वो बात। और दूसरी चीज रिपीटर्स के लिए स्पेसिफिक, क्योंकि मेरी जर्नी वेरी है, मैं फ्रेशर एज अ फ्रेशर तो रिकमेंड हुआ नहीं हूँ, सो मैं ये कहूँगा कि जितने भी आपने लर्न किए पहले उसको एकदम एम्प्टी कर लो दिमाग से, अपने माइंड को फ्लेक्सिबल बनाओ प्लीज, क्योंकि डिफेंस रिजिड लोगों को नहीं लेती है एज फार एज आई नो, रिजिड माइंडसेट नहीं लेती है, फ्लेक्सिबल लोग चाहिए कि हाँ सर ये है तो ठीक है, और कि आप एकदम रिजिड हो जाओगे कि नहीं सही है मैं मानूंगा नहीं सामने वाले का, तो दे विल रिजेक्ट यू। और मैं एक समय पर रिजिड था, मैं सुनता नहीं था, और एक बहुत बहुत अच्छी चीज़ मुझे यहाँ एमएस से पता चली कि मैं रिप्लाई देने में रहता था बस, मैं मतलब द मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम इन कम्युनिकेशन इज दैट वी लिसन टू रिप्लाई नॉट टू अंडरस्टैंड, सो आप पहले समझने की कोशिश करो सामने वाला क्या कह रहा है, आप समझोगे ना तो आपके डाउट्स ही नहीं बचेंगे, आप पूरा तो कंप्लीट कर रहे हो तो सामने वाले को ना सर को, तो आपके डाउट्स बचेंगे ही नहीं कि आप पूछो, और आप बाकी कैंडिडेट्स के डाउट्स को ही सुनोगे ना तो आपको लगेगा या तो मेरा ही वाला डाउट था क्लियर हो गया। और जैसे साइक में क्या होता है, यहाँ पे प्रैक्टिस होती है तो कोई एक आइडिया देता है तो बाकी लोग का नहीं सुनते, बस लगता है कि मेरी स्टोरी को मिल जाए, बस एफर्मेशन मिल जाए कि यार मेरी स्टोरी सही है, मेरा आंसर सही है, मतलब उतना कॉम्पिटिटिव नहीं होना है आपको, बस दूसरों से भी लर्न करना है, क्या पता उसकी स्टोरी इतनी अच्छी हो आपके दिमाग में क्लिक कर जाए यार ये आइडिया तो बहुत अच्छा है, तो दूसरों से भी सीखना है, यहाँ पे एसेसर्स के साथ साथ अपने काउंटर पार्ट से भी सीखना है आपको। मैंने बताया पहला कि रिकमेंडेड कैंडिडेट्स का नहीं सुनना है, दूसरा अनलर्न करिए आप जो भी चीज़ कर रहे हैं, और तीसरा चीज कि आप ये मतलब कितने भी अटेम्प्ट्स हो जाए आपके, मैं कहूँगा ठीक है रिपीटर्स थोड़ा हार्ड हो जाता है, मतलब बहुत कम सक्सेस रेट होता है उसके बाद, पर आपको हार नहीं माननी है, हो जाएगा, कोई लोग का फर्स्ट अटेम्प्ट में होता है, किसी का सेकंड अटेम्प्ट में होता है, किसी का थर्ड अटेम्प्ट में होता है, पर इतने प्रिपरेशन के बाद भी ना ये होता है कि इट वॉजन्ट जस्ट माई डे, ये बहुत ज़रूरी चीज़ होती है कि मैं हमेशा कंसिडर करता था कि इट वॉजन्ट जस्ट माई डे, मेरा डे आएगा मैं उस दिन परफॉर्म करूंगा, क्योंकि अब स्क्रीनिंग की तो बात है 50% लक है, आप उस एक मिनट के नरेशन में आप कर पाए तो कर पाए, नहीं तो आउट, तो आपको इसलिए तैयार रहना है, और आपको हर चीज़ लेके चलनी है, आपको अपना नाम मेरिट लिस्ट में देखना है, आपको रिटर्न में नंबर अच्छे लाने हैं, इसीलिए आपको मतलब SSB में आपको इतना अच्छा परफॉर्म करना है कि आप सबसे अच्छे से करो। सर हमारे GTO हैं, इनसे मैंने इतना सीखा कि मेरे कमांड टास्क में जो GTO था हमारा, उसने 4 बार लेवल बढ़ाया कि हाँ ये नहीं है तुम्हारे पास, ये नहीं है तुम्हारे पास, ये नहीं है तुम्हारे पास, मैंने 4 बार उसे कर लिया, और उसके पहले मतलब मैं पैनिक हो जाता था कि यार अब आप क्या करना है, एक बार कर पाता था यार, लेवल बढ़ाता ही नहीं था GTO, सो मैं पैनिक हो जाता था आप पे, अब मैं तो एकदम काम माइंड से कि क्यों नहीं होगा यार, क्या ही है, स्ट्रक्चर सॉल्वेबल तो है ना, स्ट्रक्चर सॉल्व होने के लिए बना है, तो आप काम रहोगे तो आप पे आइडिया आएंगे, और सबसे बड़ी बात कि आप डेस्परेशन एकदम छोड़ दो, ये मान के चलो कि नहीं हुआ कोई बात नहीं, पहले ही से एक्सपेक्ट फॉर दी वर्स्ट के एक्सपेक्टेशन रखो, और होप रखो कि हाँ हो भी सकता है, तो आप वर्स्ट के लिए एक्सपेक्ट रहोगे तो स्ट्रेस फ्री रहोगे, क्योंकि स्ट्रेस ही है, बहुत स्ट्रेस ही है जो फ्रेश को रिपीटर बना रहा है, फ्रेशर को स्ट्रेस फ्रेशर को रिपीटर बना रहा है, वो फ्रेशर बहुत, मैं मानता हूँ कि मैं NDA में रिकमेंड हो गया होता, मैं NDA पहुँच गया होता, पर बहुत सारी चीज़ें मैं यहाँ पे आके सीखी, सो दैट इज़ ऑल फ्रॉम माय साइड। मैं एक चीज़ और बताना भूल गया, दैट बोथ ऑफ देम हैव क्वालिफाइड CPSS ऑल्सो, एंड लेट्स सी देम फ्लाई रफाल और तेजस विच एवर कम्स एट इन योर हैंड्स। नाउ लेट्स आस्क वीर, how was his experience and his method of preparation? Thank you sir. तो ये मेरा 8th attempt था, और मैं first attempt में जब documents भर रहा था तो देखा था कि 2020 का था, तो ये 4 साल लग गए फिर, और मैंने मतलब पहली तो ये बोलता हूँ कि अगर मैं हो सकता हूँ तो आप सब तो आराम से हो जाओगे बिना मतलब, इसलिए ये बोल रहा हूँ क्योंकि जब ऐसा लगता है ना कि कोई दोस्त हो गया है तो उससे ज़्यादा मोटिवेटिंग कुछ नहीं होता है, कि अपन देखते हैं कि यार ये तो मेरे साथ उठता बैठता था, ये हो गया तो मैं भी कर लूँगा। हम 3 रूममेट थे, तीनों रिकमेंड हुए शिव शक्ति में। तो और अब जैसे क्यों बोल रहा हूँ मैं कि मैं हो सकता हूँ तो आप हो सकते हो, मेरे 12th में मैंने एक बार जेई दिया था, अपियरिंग टाइम में मेरे 39% आए थे, 39% मतलब कि कुछ ज़्यादा ही ख़राब होते हैं, 39% मतलब कि 61% बच्चों के आपसे अच्छे मार्क्स आए हैं, तो मैंने तो छोड़ दिए थे सारे एम्बिशंस, और ये था कि मतलब गाड़ी मेरी नीचे जा रही थी, पर फिर मेरा NDA जब क्लियर हुआ तो मेरे को पता चला कि ये गेम सिर्फ प्रिपरेशन का है, आपका टेक्निकल अगर साउंड नहीं है तो बाकी चीज़ें आप आराम से कर सकते हो, तो फिर मैंने 3 NDA रिटर्न दिए और तीनों क्लियर हुए मेरे, तो हो गए,
पर तीनों बार एनडीए में मैं स्क्रीन आउट हो गया। मेरा ऐसा चल रहा था कि एक तो दे ही नहीं पाया था, दो बार स्क्रीन आउट हो गया था। तो मेरा फर्स्ट अटेम्प्ट था टीईएस का, तो उसमें मैं स्क्रीन इन हो गया था। 250 बच्चों में 17 स्क्रीन इन हुए थे और मैं हो गया था। तो मेरे को सारे दोस्तों ने बोला कि यार तू टेक्निकल एंट्री में हो गया स्क्रीन इन, तब तो तू है ही, स्क्रीनिंग तो तेरी मतलब गेम है। तो अगली बार मैं एनडीए में गया, सिर्फ 72 बच्चे आए थे और 30 स्क्रीन इन हुए थे, उसमें मैं स्क्रीन आउट हो गया। फिर मैं टेक्निकल में गया, स्क्रीन इन हो गया, फिर मैं एनडीए में गया, स्क्रीन आउट हो गया। और फिर मैंने ग्रेजुएशन कर ली दिल्ली यूनिवर्सिटी में, कॉलेज है साउथ कैंपस में, ARSD, उनसे मैंने फिजिक्स ऑनर्स में अप्लाई कर दिया। उसके बाद मैंने CDS के लिए गया, स्क्रीन इन हो गया, FCAT के लिए गया, स्क्रीन आउट हो गया, फिर तीसरा CDS 4 मार्च को AFA के लिए क्लियर हो गया था, उसके लिए स्क्रीन इन हो गया। तो पैटर्न के हिसाब से क्या लग रहा है कि ये कौन सा होना चाहिए था, स्क्रीन आउट होना चाहिए था। तो मैं बिल्कुल अनप्रिपेयर्ड गया था, ऑन ऑफ चल रहा था। तो जैसे ही मैं स्क्रीन इन हुआ, मैंने सोचा कि ये मेरा सिर्फ बोनस अटेम्प्ट है, इसमें सिर्फ मैं मज़े करूँगा और कुछ नहीं करूँगा। पिछली बार ये मेरे ग्रुप में ही था, और मतलब इसमें गांधीनगर वाले में, तो जिस दिन हमको वापस बस से छोड़ के आ रहे थे कॉन्फ्रेंस वाले दिन, तो उसी टाइम हमने चेक किया रिजल्ट FCAT का।